हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल मेडिको नर्सिंग क्लासेस। रैपिड रिवीजन सीरीज में आज आप सब लोगों के लिए है लोकेशन ऑफ फीटल हार्ट साउंड। लोकेशन ऑफ फीटल हार्ट साउंड है वो दो फैक्टर्स पे डिपेंड होती है। फर्स्ट वन पोजीशन ऑफ द बैक ऑफ द फीटस एंड सेकंड वन इज द डिग्री ऑफ फ्लेक्शन ऑफ डिग्री एंड डिसेंड ऑफ फीटल हेड, यानी कि फीटल हेड कितना डिसेंड हुआ है और पोजीशन ऑफ फीटस बैक है उसकी क्या पोजीशन है। इन सिफेलिक प्रेजेंटेशन द फीटल हार्ट साउंड इज लोकेटेड बिलो द अम्बिलिकस और इन ब्रिज प्रेजेंटेशन fetal heart sound is located around the umbilicus. In most commonly occiputo anterior position के अंदर middle of the spino umbilical line of maternal, वहां पर आपको फीटल हार्ट साउंड है वो फील होता लोकेटेड होता है। नेक्स्ट वन है ऑक्सीपुटो लेटरल के ऊपर अगर हम बात करें तो मोर लेटरली फीटल साउंड है वो लोकेटेड होता है। और पोस्टीरियर ऑक्सीपुटो पोस्टीरियर की अगर हम बात करें तो मदर के फ्लैंक रीजन के अंदर आपको फीटल हार्ट साउंड है वो लोकेटेड होता है। थैंक यू सो मच।